ये मेंटिस है। भारत में इसकी बहुत सारी प्रजातियां पाई जाती है। कोई भी कीड़ा इनके पास आता है तो ये अपने दोनों हाथों से उसे पकड़ लेता है। ऐसा लगता है कि मान लो प्रार्थना कर रहा होगा। इसलिए इसे प्रेइंग मेंटिस भी बोलते हैं। जब ये बड़ा होता है तो छिपकली और सांप को भी पकड़ने लगता है। ये किसान हितैषी भी होता है क्योंकि कीड़ों को खाकर ये फसलों को नुकसान होने से बचाता है। देखिए कितना शानदार जीव है ये। चलिए।